तो दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं कि आज जो मौसम चेंज हो रहा है, गर्मियों का सीज़न ख़त्म हो चुका है और नवंबर में अब सर्दियां आने वाली हैं। और सर्दियों में हमारे बच्चों को, हमारे आम व्यक्तियों को एक बहुत बड़ी समस्या होती है कि उनको खांसी की, जुकाम की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम रहती है। तो ये मात्र एक ऐसा ज़बरदस्त पौधा है अड़ूसा का। आप इसको अपने मोहल्ले में एक ही पौधा लगा लें। अगर आपको समस्या हो रही है तो इसका पत्ता आप सीधा भी खा सकते हैं, चाय दूध कॉफ़ी के अंदर डाल के भी इसका सेवन किया जा सकता है। मात्र इसका रिजल्ट आपको 2 घंटे में मिलेगा। जितने भी तरह का वायरल है, खांसी है, जुकाम है, तो उसमें ये इतना इफेक्टिव पौधा है। और अगर ये आपके घर में पौधा लगा होगा तो इस तरीके का वायरल, जब मौसम बदलती है, खांसी जुकाम का वायरल होता है, वो आपको अटैक ही नहीं करेगा। तो है ना इस खासियत इस पौधे की। तो दोस्तों इस वीडियो को दबा के शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और इस पौधे को खरीदने के लिए यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, इस पे संपर्क कीजिए। इस पौधे को आप अपने घर बैठे भी मंगवा सकते हैं। हमारा एड्रेस है गांव पटवी, जिला अंबाला, हरियाणा। धन्यवाद।